Assalamualaikum viewers, this is Sayyid Hassan Raza from Titanium Group. Titanium Group के प्लेटफॉर्म से आपको रियल एस्टेट से रिलेटेड हर टाइप की प्रॉपर्टी के बारे में इंफॉर्मेशन मौसूल होती है ऑन डेली बेसिस, जिसमें प्लॉट्स, घर, शॉप्स, शोरूम्स, रेजिडेंशियल होटल अपार्टमेंट, 3 to 5 स्टार होटल सूट्स और ऑल टाइप ऑफ रेजिडेंशियल एंड रेंटल प्रोजेक्ट हम डील करते हैं. आज मैं जिस प्रोजेक्ट के ऊपर आया हूँ दैट वाज स्टार्टेड ऑलमोस्ट 6 months ago, जिसमें बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी हमने इंट्रोड्यूस करवाई थी हर उस क्लाइंट के लिए जो कि एक बहरिया टाउन की प्रॉक्सिमिटी में रहते हुए आपको एक मंथली फिक्स रेंटल इनकम के अंदर एक फुली फर्निश्ड अपार्टमेंट अवेल करना चाहते हैं. अगर आप इसकी लोकेशन की बात करते हैं, ये मेन तौहीद ब्लॉक के अंदर मेन कमर्शियल हब के ऊपर ये मौजूद है, जो कि सब रेजिडेंशियल कम्युनिटी के सराउंडिंग में इस प्रोजेक्ट को बनाया जा रहा है. इसका दूसरा जो मेन अट्रैक्शन है वो ये है. अगर इसमें हम शॉप्स की बात करते हैं, जिसमें ग्राउंड फ्लोर एंड फर्स्ट फ्लोर के ऊपर शॉप्स की अपॉर्चुनिटी दी गई है. देन आपके ग्राउंड फ्लोर प्लस 6 to 7 फ्लोर्स इसमें रेजिडेंशियल अपार्टमेंट्स हैं जो कि फुली फर्निश्ड होंगे. बहुत अच्छी इसमें ख़ास बात ये है कि ये वैसे प्रोजेक्ट्स नहीं हैं जो कि सिर्फ आपको शुरू में स्टार्टिंग में सिर्फ बताए जाते हैं और डिलीवर नहीं होते हैं. दैट्स गोना बी डिलीवर इन शॉर्ट टाइम पीरियड ऑफ ऑलमोस्ट 2 years. आप इसकी कंस्ट्रक्शन का स्टेटस भी देख सकते हैं. इसके अंदर अगर आप कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड जो लोग जानते हैं, अगर उनसे उनके जो है वो रिलेटेड मैं बात करूँ, तो इसमें जो रफ हमने बेसमेंट कंक्रीट की बनाई है वो ऑलमोस्ट 2.5 मतलब 2.5 फुट ऑलमोस्ट इसमें हमने इसका रफ कंक्रीट बनाया है. और अगर इसके पिलर्स की बात करते हैं, इसमें जो स्टील बार्स यूज़ किए गए हैं वो 12 mm से 25 mm के स्टील बार्स यूज़ किए गए हैं, जो कि क्लोजअप आप इसमें इसको देख लेंगे. सेकेंडली, इसमें सबसे बेस्ट अपॉर्चुनिटी ये है कि ये इसकी अभी आपको 3 years तक फिक्स रेंटल इनकम मिलेगी. बहरिया टाउन में दूसरे अपार्टमेंट्स को अगर इससे कंपेयर करते हैं तो आपको दिस गोना बी द चीपेस्ट ऑप्शन फॉर यू, क्योंकि इसमें आपको फुली फर्निश्ड जो है वो बेडरूम अपार्टमेंट्स दिए जा रहे हैं. देन आपको 3 साल तक फिक्स रेंटल इनकम दी जा रही है. और इसके अंदर जो शॉप्स हैं और इसके अंदर शॉप्स की अपॉर्चुनिटी भी ऑलमोस्ट जो है 70% 80% बुक हो चुकी हैं. इसमें जो हमारे 1 bed अपार्टमेंट्स है वो भी ऑलमोस्ट 80-85% बुक हो चुके हैं और आप अभी अवेल कर सकते हैं इस अपॉर्चुनिटी को. इस प्रोजेक्ट की कंस्ट्रक्शन से जो है कंस्ट्रक्शन की अगर आप क्वालिटी देखें तो इसके जो बेसमेंट बनाई गई है वो 2.5 फुट कंक्रीट रफ इसको बनाया गया है, जिसमें अगर आप स्टील बार्स देखें तो 12 mm से 25 mm के स्टील बार्स को जो यहाँ पे यूज़ किया गया है, जो कि एक बेस्ट स्ट्रेंथन होता है आपके प्रोजेक्ट की बेस के लिए. और अगर आप इसकी बाकी जो है वो कंस्ट्रक्शन की स्पीड देखें तो ऑलमोस्ट 4 to 5 months बैक इसको स्टार्ट किया गया था और अब इसकी कंस्ट्रक्शन स्टेटस जो है वो आप देख सकते हैं. इस कमर्शियल प्रोजेक्ट की खास बात यह है कि इसके सराउंडिंग में आपको तमाम रेजिडेंशियल प्लॉट्स मिलेंगे, तमाम रेजिडेंशियल इसमें जो है वो घर इस वक्त तामीर हो रहे हैं. अगर आप कैमरामैन आपको दिखाएंगे, सराउंडिंग रेजिडेंशियल कम्युनिटी के ये कमर्शियल प्रोजेक्ट जो है वो दिया गया है, जो कि एज़ कम्पेयर टू अदर प्रोजेक्ट्स सबसे चीपेस्ट ऑप्शन है आपके पास इस वक्त. सेकेंडली, इसका व्यू ये है कि आपको आईफिल टावर मिलता है इसके बिल्कुल सामने. थर्ड, इसके बिल्कुल 3 to 5 minutes की ड्राइव के ऊपर आपको इम्तियाज़ मॉल मिलता है. तमाम कमर्शियल्स आपको मिलते हैं इसकी 2 to 3 minutes की ड्राइव के ऊपर. फॉर ऑल दोज क्लाइंट्स हु वांट टू अवेल दिस अपॉर्चुनिटी, बिकॉज वी हैव ओनली 10 to 15% अपॉर्चुनिटी इन दिस पर्टिकुलर कमर्शियल प्रोजेक्ट, और मुझे मेरे स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं. एंड फॉर ओवरसीज क्लाइंट यू कैन कॉन्टैक्ट मी 24/7 on WhatsApp or IMO. I'm always available. Thank you so much for watching this video, for your time. अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा. अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़.